हेलो भाई लोग, मैं हूँ गैलेक्स और आज हम खेलने वाले हैं क्लैश स्क्वाड गेम पे ना। मतलब मैं ही अकेला हूँ और क्लैश स्क्वाड बरबड़ा कर लेते हैं क्योंकि आज मैं पहली बार ये वीडियो कर रहा हूँ। मतलब मैं अकेला हूँ और बाकी के 3 बंदे होंगे तो वो मेरे टीममेट्स नहीं होंगे। इसलिए मैंने सोचा कि आज क्लैश स्क्वाड बरबड़ा ही कर लेते हैं, जिससे कोऑर्डिनेशन से हम आज उनके साथ खेलेंगे बिना बातचीत करके। और अगर ये गेम बुया हो जाता है तो फिर क्या भाई सक्सेसफुल वीडियो हो जाता है। तो चलो गाइस, जिसने वीडियो को लाइक नहीं किया लाइक कर दीजिएगा, जो नया है वो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा दीजिएगा, जिससे आपको हमारे वाला नोटिफिकेशन जरूर आ जाएगी। तो चलो टीममेट्स के साथ अब कुछ कोऑर्डिनेशन करके ये गेम जीताना पड़ेगा हमें। सामने के बंदे अच्छे ही होंगे हमेशा की तरह। और रे ये ग्लीच होता है मेरा, हमेशा क्लैश स्क्वाड में ऐसा ही होता है, ग्लीच ही होता है। ये देखो ये देखो ये देखो इसी देखो। अरे नॉर्मल हो जाना नूब यार, क्या है ग्लीच मत होया करो यार। अब हो गया अब आ जा अब आ जा। अब दिखाते हैं ना इन चिमकांडियों को। चले नूबड़े, लॉक है बंदा। गाइस एक किल कर लिया, हेडशॉट मार के। अब आ जाते हैं यहाँ पर। ओए अब प्रांग है मरना नूब यार। ये सब चिमकांडे बंदे हैं गाइस, सब चिमकांडे। एक बंदा है पीछे से आकर मारा, एक नॉक। चलो गाइस आगे, ये हो गया किल और पहले राउंड हम जीत गए गाइस, बहुत बढ़िया। गाइस मैं आपको बता दूं कि मैं क्लैश स्क्वाड रैंक में प्लेटिनियम 1 को, इसलिए मुझे गोल्डन वाली स्किन मिली है। और टीममेट्स बहुत बढ़िया खेल रहे हैं। सिर्फ ओ भाई ये कौन सा कैरेक्टर नहीं पता, एडम है शायद। बहुत बढ़िया खेल रहा है ये संतोष। गाइस जिसने भी वीडियो को लाइक नहीं किया ना लाइक कर दो यार, लाइक मार दो ना, क्या कंजूसी कर रहे हो। सब लाइक कर दो, जो नए वो सब्सक्राइब करके मेरे वाला आइकन भी दबा दीजिएगा। तो अब मैं आगे रश करने वाला हूँ। और देखो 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 फेमस से गया बंदा, एक नॉक फेमस से नॉक हो गया। कोई बात नहीं, अब दिखाते हैं। गया एक को मैंने नॉक कर रही। अगर उनकी पूरी की पूरी स्क्वाड है पर मेरे पर रश करे कि ना, तो मैं ज़रूर बता रहा हूँ मैं गया। अरे यार नहीं गाइस, अब वो बहुत इतने बढ़िया नहीं खेल रहे पर खेल रहे हैं, कुछ भी बोलो यार। चलो यार ये गेम को बुया करना है मुझको, कुछ भी करने में, वरना ऐसा हो जाएगा कि कोऑर्डिनेशन प्रैंक को, ये प्रैंक नहीं है गेम, कोऑर्डिनेशन गेम गोज ग्राउंड। क्योंकि हमारा टीम में तो सिर्फ 1 2 3 बंदे हैं और संतोष ये बंदा जो ये भी हिल नहीं रहा। सो शायद मुझे लगता है कि हम दोनों ही खेलने वाले हैं इस टीम में। तो चलो देखते हैं, आ जाओ। चलो देखते हैं, आ जाओ। देखा उनकी पूरी की पूरी स्क्वाड लड़ रही है और हम दोनों लड़ रहे हैं। देखो वो दोनों वहीं पर ही बैठे हैं, एलिमिनेट हो रहा है और सिर्फ हम दोनों मार रहे हैं बंदों को। वो क्या वो, अरे नहीं यार प्रो किंग भाई, अब गेम पूरा मेरे ऊपर है गाइस। गेम मैं सच कह रहा हूँ, गेम पूरी की पूरी गेम मेरे ऊपर गाइस, सच कह रहा हूँ, ये पूरी गेम मेरे ऊपर। चलो चलो गाइस, मैं अभी नहीं मारूंगा उनको। हाँ
मेडिकेट मार रहा था फट से। गाइस वो आ गया। गाइस मेरे पास अब मेडिकेट नहीं है और वो बंदा यस ग्लू मिल गया गाइस, ग्लू मिल गया। मेडिकेट्स मिल गए। अरे भाई कैसे मारा उसने, कहाँ से मारा? अरे यार रिपोर्ट कर देते यार इसे, पीछे से मत मारा करो यार गाइस। अब बस हो गया, ये सब नूबड़े बंदे, नूबड़ा नहीं कह सकते इनको, पर इनका गेम बहुत प्रो है। अरे क्या हो रहा है यार गाइस, हमारे टीम में से कोई नहीं खेल रहा, ये रॉन्ग होने वाला है, ये सच कह रहा हूँ। ये कौन सी यूएसपी गन सिर्फ खड़ा है यार, एक गेम जीता है बस, कुछ भी करके ये गेम को तो बुया मिलाना ही होगा। कम ऑन आजा आजा, वो बहुत सही खेल रहे हैं। अब बहुत ही लो तरीके से हमें खेलना होगा। ये गया नूबे, नहीं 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 आगा। अरे अरे नहीं यार, कैसे मार रहे हैं? अरे हैकर है क्या भाई? कैसे पूरी स्क्वाड मार रहे हैं यार, कैसे यार? ये गया यार, ये कुछ भी यार, जीतना है यार, कैसे मार रहे हैं भाई? ये M249 भी नहीं है, मिस्ट्री बॉक्स से लुटा है क्या M249? मिस्ट्री बॉक्स से लूटा यार सब इन्होंने। नो बॉड यार, नूब है, मैं सच कह रहा हूँ। मिस्ट्री बॉक्स चीटिंग करते हैं यार, मिस्ट्री बॉक्स क्यों लेते हैं? अभी दिखाता हूँ इनको, आ जाओ आजा। ये गेम अब हमारा, ये टीम में जो भी करो, अब मैं दिखाता हूँ इन सबको। ये गया, ये दो बंदे गए, यहाँ पर ही गए, ये देखो, ये भी गया MP40। मुझे नहीं लगता कि ये हम बुया कर पाएंगे यार। गया, चलो चलो गाइस, तो ये हो गया वीडियो समाप्त। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय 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 बाय।